नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एग्जाम गंगा में। और आज हम एक ऐसी शख्सियत से मिलने वाले हैं जिसका इलाहाबाद हाई कोर्ट में 3 टाइम सिलेक्शन हुआ है, जिसे लोग एक बार नहीं निकाल पाते और सर ने इसे 3 बार निकाला है। तो जैसा कि 20 जनवरी 2019 को इलाहाबाद हाई कोर्ट का एग्जाम हुआ था, सी का डी का, तो उसकी रिजल्ट अभी 3-4 दिन पहले आया और उन्होंने टाइपिंग 8 से 11 मार्च के बीच रख दी है। तो कैंडिडेट्स के मन में बहुत बड़ा कन्फ्यूजन है कि टाइपिंग कैसी होगी, ऑनलाइन होगी, ऑफलाइन होगी, और इस पे मॉक दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा। तो हम सर ने ऑनलाइन एग्जाम भी दिया है, ऑफलाइन भी टाइपिंग दी है। मतलब इन्हें बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस है टाइपिंग के बारे में। और इन्होंने अभी रिजल्ट आया था जो 2017 वाला, उसमें भी इनका सिलेक्शन हुआ है और पिछले वाले में भी इनका सिलेक्शन था। तो सर से हम टाइपिंग के बारे में क्वेरीज जानेंगे जो कैंडिडेट्स के मन में कंफ्यूजन है। तो सर, स्वागत है आपका। तो सर बताइए सर टाइपिंग के बारे में कैंडिडेट्स को। तो देखिए सर, पहले मैं आपको बता दूं कि जो स्टेज 1 एग्ज़ाम हुआ है अभी उसका जो रिजल्ट आया है, तो स्टेज 2 में जो स्टूडेंट्स पहुंचे हैं, स्टूडेंट्स पहुंचने के बाद क्या होता है कि जो टाइपिंग में जो पहले से एग्ज़ाम दे चुके हैं टाइपिंग का कोई सा भी, तो उनको उतनी प्रॉब्लम नहीं होती। लेकिन जो नए स्टूडेंट्स जो क्वालिफाई किए हैं, जिन्होंने टाइपिंग कभी किसी एग्ज़ाम में नहीं दी है, उनको काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। जो अब जैसे अभी इन्होंने जो है टाइपिंग के लिए बहुत कम समय दिया है। इस बार की जो टाइपिंग है इसमें 15 से 20 दिन ही शायद मिल रहे होंगे। 8 से 11 मार्च के बीच में टाइपिंग है, 15 दिन के लगभग में इन्होंने टाइपिंग करवा दी। मतलब इसमें जो कैंडिडेट्स पहले से टाइपिंग कर रहे थे वही इसमें टाइपिंग मुझे लगता है बेहतर तरीके से कर पाएंगे। जिन्होंने टाइपिंग अभी नहीं की है, हालांकि उनको निराश होने की आवश्यकता नहीं है। जो टाइपिंग है इसमें क्वालिफाइंग टाइपिंग नहीं है, यानी कि इसमें आपकी मेरिट बनेगी। जो 50 नंबर जो स्टेज 1 का एग्जाम था वो आपका 100 मार्क्स का था। उसके बाद जो स्टेज 2 एग्जाम है जो 50 मार्क्स का है। इसमें क्या होगा, आपका 150 नंबर की जो आपकी मेरिट तैयार होगी उसके आधार पर आपका फाइनल सिलेक्शन किया जाएगा। तो मतलब आपको क्या करना है कि जो जिनकी टाइपिंग अच्छी भी नहीं है तो वो भी टाइपिंग देने जरूर जाएं। उससे क्या होगा कि एक क्या है, क्वालिफाइंग तो है नहीं। यदि आपके रिटर्न यानी कि स्टेज 1 में आपकी मार्क्स ज़्यादा हैं और आपकी टाइपिंग में थोड़ी मार्क्स कम भी आ गए और आप किसी तरीके से फाइनल मेरिट में आ सकते हैं। सर जैसे हम लोगों ने सुना है कि कभी ऑनलाइन हो जाती है, इसमें कभी ऑफलाइन टाइपिंग हो जाती है, कभी फॉन्ट बदल जाती है, कभी लेआउट बदल जाता है। तो इस बार उन्होंने क्लियर किया है या नहीं किया है कि कौन सा फॉन्ट होगी, कौन सी लेआउट होगी? इस बार जो इलाहाबाद हाई कोर्ट ना हमेशा से मंगल फॉन्ट पे टाइपिंग कराता है, अगर फॉन्ट की बात करें। और इस बार की हम बात करें तो इस बार भी मंगल फॉन्ट पे टाइपिंग होने वाली है। लेकिन लेआउट की यदि हम बात करें तो इस बार का जो लेआउट रहने वाला है वो लेआउट रहेगा हमारा इंस्क्रिप्ट का। अगर हम पिछले एग्जाम की बात करें, पिछले एग्जाम में इन्होंने बताया था कि आप चाहे देवनागरी पे करिए, चाहे इंस्क्रिप्ट पे करिए, चाहे देवनागरी के लिए करिए। लेकिन इस बार इन्होंने कोई ऑप्शन नहीं दिया, इन्होंने डायरेक्ट कहा है कि आप जो टाइपिंग आपको करनी होगी वो इंस्क्रिप्ट, जो हिंदी वालों के लिए कह रहा हूँ, इंग्लिश के तो इंग्लिश में तो सबके लिए बराबर होता है, हिंदी में जो टाइपिंग करेंगे उसके लिए आपका जो लेआउट होगा वो इंस्क्रिप्ट होगा। ठीक है, तो आप सभी लोग इंस्क्रिप्ट पे ही टाइपिंग सीखें। सर वो हिंदी में कितने बार टाइप करने पड़ते हैं और इंग्लिश में कितने बार टाइप करने पड़ते हैं और टाइम कितना होता है इसका? जी, तो इसका मैं टाइमिंग की बात करूँ तो 10-10 मिनट के आपके 2 राउंड होंगे। 10-10 पहला जो 10 मिनट का राउंड होगा वो आपका या हिंदी भी करा सकते हैं, इंग्लिश भी करा सकते हैं। लेकिन ज़्यादातर मामलों में क्या होता है, पहले वो हिंदी करा देते हैं। अब इसमें क्या होगा, आपका चाहे हिंदी हो चाहे इंग्लिश हो, पहले आपको दिए जाएंगे 10 मिनट। 10 मिनट में आपको क्या होगा, 10 मिनट में आपको यदि हिंदी होता है तो 10 मिनट के अंदर आपको 250 वर्ड टाइप करने होंगे उसी 10 मिनट के अंदर अंदर। और यदि आपका उसके बाद दूसरा राउंड इंग्लिश होता है तो इंग्लिश में आपको 10 मिनट के अंदर ही 300 वर्ड टाइप करने पड़ेंगे। ठीक है, और अगर हम बात करें इसके मॉक की, इसके पहले मॉक दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, तो मैं बात करूं, मैंने 2016-17 वाली जो FTC वैकेंसी थी उसमें FTC वैकेंसी में ऑनलाइन टाइपिंग ली गई थी, तो उसमें मुझे मॉक दिया गया था। मतलब इस बार भी चांस है कि वो आपको पहले एक 10 मिनट का मॉक देंगे। उसमें आपको बाकायदा एक सामने आपको लेआउट भी दिखाई देगा जिसमें आपको सारी की दिखाई देंगी कंप्यूटर स्क्रीन पर, और आप 10 मिनट का एक आपको स्टोरी आएगी, उसमें आप अपना मॉक यानी कि अपनी प्रैक्टिस 10 मिनट के लिए कर सकते हैं। और आपको कोई समस्या है अपने कीबोर्ड से लेकर अपने कंप्यूटर सॉफ्टवेयर से लेकर, तो आप उसे जो वहाँ पे टीचर्स उपलब्ध होंगे उनको आप अपना जो समस्या है उसे बता सकते हैं। सर जैसे होता है कि जिसकी टाइपिंग अच्छी होती है तो वो कभी कभी 10 मिनट में टाइपिंग जैसे वो मांगते हैं वो 8 मिनट में ही कर देते हैं, तो वो 2 मिनट क्या करें? जैसे 2 मिनट बचे, जिसके 3 मिनट बचे, वो क्या करें? वो बैठ सकते हैं, आगे टाइपिंग कर सकते हैं, क्या होता है? और इस तो मैं सर आपको बता दूं कि पहले जो टाइपिंग
समय से पहले 10 मिनट के मतलब 10 मिनट खत्म ना हो पाए और पहले ही टाइपिंग अपनी कंप्लीट कर लें, तो उनके लिए एक ही सलाह होगी कि वो अपना पूरा चेक कर लें। उसमें एडिटिंग का पूरा दिया होता है कि आप एडिट उसमें कर सकते हैं, कहीं पे भी किसी भी स्थान पे आगे पीछे जाके आप उसको एडिट कर सकते हैं, यानी कि आपने जो गलतियां की हैं आप उन्हें उसको सुधार सकते हैं उस 2 मिनट के अंतराल में। और आप कोशिश करें कि पहले तो गलतियां कम से कम करें, और आपकी गलतियां होती हैं तो आप लास्ट में आपका समय बचता है तो आप उन्हें जरूर सुधार सकते हैं। सर जी एग्जाम जो है जो क्वालिफाइड नेचर का तो है नहीं, इसके नंबर फाइनल मिनट में जोड़ेंगे? यदि मैं बात करूं कि जो पहला इससे जो इसका जो मिलता जुलता प्रभाव था, जो बीच में वैकेंसी अभी जो एक हुई है उससे पहले एक वैकेंसी हुई थी एफटीसी की। एफटीसी वैकेंसी में भी ऐसा ही हुआ था कि उसमें ऑनलाइन टाइपिंग हुई थी। उसमें क्या हुआ था कि पहले तो उन्होंने नोटिफिकेशन में कहा था कि इसका जो 50 मार्क्स होंगे टाइपिंग के, लेकिन बाद में जैसे ही जो एडमिट कार्ड्स आए, एडमिट कार्ड में उन्होंने बताया कि एडमिट कार्ड में जो टाइपिंग बताई उन्होंने बताई कि जो टाइपिंग होगी वो क्वालिफाई होगी, मतलब आपको 300 में 300 वर्ड 10 मिनट के अंदर टाइपिंग करना अनिवार्य होगा, और हिंदी में 250 में 250 वर्ड टाइपिंग करना अनिवार्य होगा। लेकिन इस बार ऐसा कुछ नहीं है, इस बार तो आपको मार्क्स मिलने वाले हैं, इसलिए घबराएं मत, टाइपिंग करिए बिल्कुल आराम से। तो सर आप एग्जाम गंगा के व्यूअर को आप क्या संदेश देना चाहेंगे जिससे वो आने वाली टाइपिंग में बहुत ही अच्छा कदम उठा सके? जी, इसके लिए पहले तो ऑनलाइन टाइपिंग के लिए मैं बता दूं, जो बिगनर्स होते हैं, मतलब जो स्टार्ट करते हैं, स्टार्टिंग में टाइपिंग कर रहे होते हैं, उनके लिए बता दूं वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस पहले स्टार्टिंग करें। kbr.com नाम की एक वेबसाइट होती है, उस पर ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें। उसके अलावा कई प्रकार के सॉफ्टवेयर मौजूद हैं इंटरनेट पे, ठीक है, आप उनसे वो परचेज कर सकते हैं। मिनिमम 500 रुपये तक में आराम से वो आप परचेज कर सकते हैं। 5-6 महीने की वैलिडिटी उसकी होती है। लेकिन अभी हाल में आपको ज़्यादा से ज़्यादा ऑनलाइन टेस्ट है तो आप ऑनलाइन ही प्रैक्टिस कीजिए, ऑफलाइन ना कीजिए। ऑफलाइन की अपेक्षा ऑनलाइन टेस्ट काफ़ी मददगार होता है, यानी कि इसमें आपकी स्पीड काफ़ी अच्छी होती है। इसलिए होती है क्योंकि आपको बगल पे नहीं झांकना पड़ता है, आपको स्क्रीन पे ही देख के स्क्रीन पे ही टाइप करना है, इसलिए आपको कोई समस्या नहीं होती है। इसलिए आप केवल ऑनलाइन ही प्रैक्टिस करें। जो अखबार से टाइपिंग करना सीख रहे हैं या किसी ऑफलाइन उससे सीख रहे हो, तो उससे ना सीखने की बजाय आप किसी वेबसाइट पे जाके, जैसे KBR है या फिर 10 फास्ट फिंगर्स है, या फिर आप कोई सॉफ्टवेयर खरीद सकते हैं। जैसे कि मैं अपना बताऊं तो मैंने एक सॉफ्टवेयर खरीदा था, स्मार्ट टाइपिंग सॉल्यूशन। इसके अलावा GR टाइपिंग सॉल्यूशन भी एक सॉफ्टवेयर है, उस पर भी आप ऑनलाइन टाइपिंग, उसमें आपको कई सारी स्टोरीज हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल करा दी जाती हैं। 400-500 रुपये आपको आराम से उपलब्ध हो जाएगा, ठीक है, तो उसको आप परचेज कर सकते हैं। लेकिन ज़्यादा समय आपके पास है नहीं, आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए। सर जैसा कि आगे एक वैकेंसी आई है NTPC की आ रही है, उसमें भी टाइपिंग मांग रहे हैं, और एग्जाम भी है उसमें CBT 1 CBT 2, तो एग्जाम गंगा इन लोगों की अपने हमारे व्यूअर की किस प्रकार सहायता कर सकते हैं? जी, मैं टाइपिंग से रिलेटेड यदि आपको बताऊं तो जो इसमें NTPC है, इसमें जो टाइपिंग का जो प्रारूप रखा गया उसमें जी कहा गया है कि आप या तो हिंदी में करिए या फिर आप इंग्लिश में करिए, मतलब आपको ऑप्शन है। इलाहाबाद हाई कोर्ट जैसा नहीं है, इलाहाबाद हाई कोर्ट में आपको दोनों करना पड़ेगा उसमें, लेकिन इसमें ऑप्शन है आपको या तो हिंदी करिए या इंग्लिश करिए, ठीक है। तो जो हिंदी करना चाहते हैं वो 250 मतलब वो 25 वर्ड पर मिनट की स्पीड उन्हें देनी पड़ेगी, और जो इंग्लिश कर रहे हैं उन्हें 30 वर्ड पर मिनट की जो स्पीड उन्हें देनी पड़ेगी। और अगर हम बात करें उनके सीखने की, तो जो NTPC की तैयारी कर रहे हैं, मतलब करने वाले हैं ऐसे एग्जाम की 35,000 प्लस पोस्ट की, तो उनके लिए मैं बताना चाहूँगा कि आप मतलब जो बिगनर्स हैं जिन्होंने टाइपिंग नहीं की है, तो वो kbr.com नाम की एक वेबसाइट है, आप उस पर जाइए। उस पर बहुत अच्छा बिगनर्स के लिए बिल्कुल बहुत अच्छी तरीके से आपको वो उसमें स्किल आपको सिखा सकता है। सर एग्जाम गंगा उनको CBT 1 CBT 2 के लिए किस प्रकार सहायता कर सकती है? सर CBT 1 और CBT 2 के लिए तो मैं बता सकता हूँ कि इसमें जो मैथ है, रीजनिंग है और अवेयरनेस है, मैथ, रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस है, तीनों की तैयारी एग्जाम गंगा पे कराई जाएगी। और जितने भी टॉपिक्स होंगे सारे के सारे आपके चाहे मैथ्स में बात करें तो चाहे आपका एडवांस पोर्शन हो, चाहे आपका नंबर पोर्शन हो, कोई भी हो, उन दोनों की तैयारी। इसके अलावा जनरल अवेयरनेस आपका संपूर्ण कवर कराया जाएगा। वहीं पर रीजनिंग के आपके सारे टॉपिक्स जो आपके आने हैं इस NTPC में, वो भी आपके सारे के सारे कवर। क्या सर आप भी इस एग्जाम गंगा पे सपोर्ट करेंगे? एग्जाम गंगा में आप भी पढ़ाएंगे क्या सर NTPC वालों के लिए, अलावा हाई कोर्ट वालों के लिए आने के लिए?
जी यदि इलाहाबाद हाई कोर्ट के लिए आगे कोई वैकेंसी आती है तो मैं ज़रूर एग्ज़ाम गंगा पे अपना जितना भी हो सकता है करूँगा। एग्ज़ाम गंगा पे जो स्टूडेंट्स पढ़ना चाहते हैं एग्ज़ाम गंगा पे, जो देखते हैं, जो व्यूअर्स एग्ज़ाम गंगा के, उनको मैं अपना सारा गाइडेंस जितना मैंने इन 3 एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के बाद सीखा है वो सारा अनुभव मैं आप लोगों के साथ साझा करूँगा। इसके अलावा आपको सारे टॉपिक्स भी मैं कवर कराऊँगा जो मैं करा सकता हूँ। ठीक है, तो दोस्तों जैसा कि हमने देखा हम इस टॉपर से मिल रहे हैं, तो इसका हम इस रविंद्र सर का हम पूरा इंटरव्यू लेकर विस्तृत जानकारी लेकर तब आएंगे जब इलाहाबाद हाईकोर्ट की वैकेंसी आएगी और रविंद्र सर नियमित रूप से एग्जाम गंगा में पढ़ाते रहेंगे। तो हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे वीडियो पे कमेंट, जो भी क्वेरीज हो कमेंट कीजिए और लाइक कीजिए। धन्यवाद।